व बरकातहू आई एम मैम नषरपैनदा साबिर फ्रॉम लाहौर उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत के साथ होंगे देखिए जी बाल जो हैं एक होता है एज वाइज बालों का जो है वो सफ़ेद हो जाना ऐसा होता है कि एज अभी आपकी बहुत कम होती है लेकिन बाल आपके बहुत जल्दी सफ़ेद होना शुरू हो जाते हैं उसमें बहुत कुछ जो असर होता है हमारे लाइफ स्टाइल को होता है हमारी डाइट का होता है हमारा हेयर डाई यूज़ करने का होता है जिसकी वजह से एज से पहले हमारे बाल जो हैं वो यानी प्री मच्योर ग्रे हेयर जिसको बोलते हैं कि अभी एज नहीं होती लेकिन उससे पहले पहले ही बाल जो है वो वाइट होना स्टार्ट हो जाते हैं तो आज का नुस्खा जो है वो ख़ास इस मकसद के लिए है जो कि सफ़ेद बालों को स्याह करेगा अलहदुल्लह इसके लिए जिस जिस इंग्रेडिएंट की आप लोगों को ज़रूरत है करनफल यानी लौंग पचास ग्राम मेहंदी पचास ग्राम आमला पचास ग्राम नस्पाल पचास ग्राम करना क्या है कि मेहंदी के अलावा मेहंदी ऑलरेडी आपके पास पाउडर होगी जो बाक़ी तमाम अज्जा हैं लौंग आमला, नस्पाल इसका सफ़ूफ कर लेना है ठीक है और इसको आप लोगों ने क्या करना है बहुत बेस्ट तो ये है कि इसको रात को आप पानी में भिगो कर रख दीजिए और सुबह में इसको मेहंदी के अंदर मिला कर उसके पानी समेत तो उसको आप लोग बालों की जड़ों के अंदर इसका लेप कर लें बालों पे भी अप्लाई कर लें जैसे हेयर डाई करते हैं हेयर है डाई की जगह पर आप जो हैं वो बालों को यानी जिस तरह मेहंदी लगाते हैं लेकिन उसके अंदर ये तमाम इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे तो इन कुछ अरसे के इस्तेमाल से जब आप मुस्तकिल लगाते रहेंगे तो आपके बाल जो हैं वो ब्लैक हो जाएंगे साथ में अपनी डाइट को मेनटेन कीजिए और अपने लाइफ को बेहतर कीजिए डाइट के अंदर आप लोगों ने यह करना है कि ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल ज़्यादा करना है प्रोटीन इसके अलावा जो है वो आयरन वाली चीज़ें जिंक कॉपर मल्टी वाइटामस वाली ग़ाएँ जो हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा खानी हैं उसके लिए आप हमसे डाइट प्लान भी ले सकते हैं कि किस नंबर का डाइट प्लान जो है वो आपको सूट करेगा और आपको उसको इस्तेमाल करना है उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो से इंशाल्लाह आपको भरपूर फ़ायदा होगा मुझे अपनी दुआओं में याद रखिए अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि नई से नई आने वाली वीडियोस मिलती रहें वीडियो को लाइक करें शेयर करें अस्सलामुअलैकुम वरह ला